एक मासूम सी जान एक पतली सी पीड़ की डाली पर फंस गई थी। उसकी माँ का रो रो कर बुरा हाल था। तभी अचानक एक ज्वालामुखी फट पड़ा। हर तरफ आग ही आग। लोग चिल्ला रहे थे, इधर उधर भाग रहे थे। चारों ओर सिर्फ डर का साया। उस मासूम का हाथ छूट गया और वो पहाड़ से नीचे गिरने लगी। तभी आया एक हीरो, सुपर पांडा। उसने एक चील पर चढ़कर आसमान से सीधा नीचे छलांग लगाई और उस मासूम सी जान को जमीन से थोड़ा पहले ही थाम लिया। फिर सुपर पांडा ने उस बच्ची को उसकी माँ के पास सही सलामत पहुँचा दिया। पर वो पांडा रो रहा है क्यों किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।